तो है गाइज, आप लोग देख सकते हैं 9 बज गए हैं। तो 9 बजने के कारण मैं आज रूबिक्स क्यूब का एक चैलेंज करने वाला हूँ। आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा। तो मैं अपने फ़ोन को यहाँ पर रखने वाला हूँ, तो आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपना फ़ोन को रख दिया है। तो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि मैं रूबिक्स क्यूब को अपने सिर के ऊपर रखूँगा, वो भी 1 घंटा। तो आप वीडियो को लास्ट तक देखें और आप बोर भी नहीं होंगे, इसलिए मैं अपने इस वीडियो में आप सभी को यहाँ पर गाने लगाता रहूँगा कि आप वीडियो को लास्ट तक देख सको। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं अपने सिर के ऊपर रूबिक्स क्यूब रखने के लिए तैयार हूँ। आपने देख लिया होगा कि 9 बज गए हैं। तो 9 बजे से पहले आप सभी को मैंने बता दिया है। तो मैं क्या करने वाला हूँ आप सभी लोगों ने देख लिया होगा। तो देखिए, मैं रूबिक्स क्यूब को अपने सिर के ऊपर रखने जा रहा हूँ, ये विद प्रूफ। तो देख सकते हैं मैंने रूबिक्स क्यूब अपने सिर के ऊपर रख दिया है। अब रूबिक्स क्यूब मैं अपने सिर के ऊपर 1 घंटे तक रखूँगा, तब तक आप बोर मत हो जाना। तो आप सभी को ठीक से दिखाई दे रहा होगा, मैंने अपने हाथ में फोन को पकड़ दिया है। तो आप सभी को बोर तो नहीं हो रहा। देख सकते हैं कोई फेक नहीं, सब कुछ आपके नजरों के अंदर हो रहा है। ये देख सकते हैं बेल हो चुकी है, पर हमारा चैलेंज पहले ही स्टार्ट हो चुका है। तो ये टाइम मायने नहीं रखता हमारे।
घंटा। बहुत टाइम है अभी तक। मेरे हाथ को बहुत तकलीफ हो रही है, इसलिए दूसरा हाथ। इस चैलेंज को पूरा करने में लिए बहुत खतरनाक चैलेंज है ये देखिए, रूबिक्स क्यूब गिरने वाला है थोड़ा, पर मैं नहीं गिराऊंगा। किसी और ने गिरा है तो वो जानबूझ के गिरा, पर मेरा स्टार्ट होता है, मैंने अपने हाथ से रखा है तब स्टार्ट हो चुका है। देख सकते हैं आप। बहुत ही ज़्यादा टाइम है, तो 1 घंटा मतलब कि बहुत ज़्यादा। मैं काम करता हूँ, आप सभी को बोर ना हो इसलिए मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ तुरंत।
इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड ही कर देता हूँ, आप सभी को बोर नहीं होगा और मेरी वीडियो की लेंथ भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो वीडियो अपलोड करने में बहुत ज़्यादा प्रोसेसिंग हो जाएगी। तो इस वीडियो को मैं फास्ट कर देता हूँ, तो मैं आप सभी को सब कुछ दिखा देता फास्ट फॉरवर्ड। मच्छर वगैरह मच्छर परेशान है। स्टार्ट। एक साइड में बैठना पड़ेगा। आप सभी को क्या लग रहा होगा, मैं यहाँ पर लेटा हूँ? लेटा नहीं हूँ, ये देखिए, दिख रहा है, ये देखिए, देख लिया, लेटा नहीं हूँ भाई। के 5 मिनट बज गए हैं, हमारा चैलेंज कंप्लीट होने वाला है। थोड़ा सा रूबिक्स क्यूब नीचे गिरने वाला है, देखिए, पहले बहुत छोटा दिख रहा था, अब बहुत बड़ा दिख रहा है। ठीक से बैठना, बस 4 मिनट बाकी है। दो मिनट बाकी। भाई बहुत, आप अभी तक देख रहे हो तो इस वीडियो को लाइक करके ही जाना, सिर्फ इस वीडियो को लाइक कर, मैं बहुत मोटिवेट हो जाऊंगा आप सबके लाइक से। बस 1 मिनट रह गए, वो भी कंप्लीट होने वाला है। 4 5 6 7 8 9 10
और ये चैलेंज कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इस रूबिक्स क्यूब को नीचे गिरा सकता हूँ। अब मुझे आदत हो गई है।